अमेज़न जंगल एक नहीं बल्कि 9 मुल्कों में फैला हुआ है, जो कि ब्राजील में 60%, पेरू में 13% और कोलंबिया में 10% है। बाकी का हिस्सा बाकी 5 मुल्कों तक फैला हुआ है। यहाँ 4 अरब से भी ज्यादा पेड़ हैं और ये दरख्त इतने घने और लंबे हैं कि कहीं कहीं तो सूरज की रोशनी भी जमीन तक नहीं पहुँच पाती। यहाँ पर 17,000 से भी ज्यादा दरख्तों की अक़साम मौजूद हैं। अमेज़न जंगल में 30,000 से भी ज्यादा इंसेक्ट्स की अक़साम पाई जाती है। साथ ही 5,000 से भी ज्यादा मछलियों की अक़साम और 3,000 से भी ज्यादा मकड़ियों की अक़साम मौजूद है।